बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है। ये 500 गाड़ी है, 1000 सीसी 1KR। ये इंजन रिंगे पीछे डालना है इसमें। आवाज़ है इसमें ना, इसके इंजन में आवाज़ है, ऑयल भी कम कर रही है। और आपको पूरी अपडेट देते रहेंगे कि अब इसका कंप्लीट जो है ना, आपका रिंगे पीछे डालने का तरीका आपको बताएंगे। 1KR इंजन, ये देखें, ये फट्टे पे आ चुका है। जी जी। पंप माफी में थोड़ा जा होया सा, लेकिन जब गड्डी उन पे पेट्रोल करने ने